أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیارے بچوں, امید ہے کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. آج ہمارا نیا ٹاپک ہے لیجر. تو جس طرح ہم نے پچھلے لیکچروں میں پڑھا ہے, کیش بک ہم کس طرح سے بنا سکتے ہیں, سنگل کالم, ڈبل کالم, یا دس پیٹی کیش بک, یا پرچیز بک, یا سیلز بک, ہم کس طرح سے کیش بک بنا سکتے ہیں. اس کے بعد ہے دوسرا یونٹ ہے ہمارا لیجر. لیجر ہم کسے کہتے ہیں؟ لیجر, لیجر از اے بک. یہ ایک کتاب ہے. اٹ از اے بک. اٹ از اے بک آف بک کنٹیننگ آل اکاؤنٹس آف اے بزنس. یہ ایک وہ کتاب ہے جس میں ہم تمام جو اکاؤنٹس اس میں دیے گئے ہوتے ہیں, ہمارے پاس کریڈٹ کتنا ہے, ہمارے پاس کتنا ڈیبٹ ہے, یہ ہم کس میں دیکھ سکتے ہیں؟ لیجر. وہ لیجر از اے بک کنٹیننگ آل اکاؤنٹس آف اے بزنس. یہ ایک بک ہے جس میں تمام جو اکاؤنٹس کا جو ریکارڈ ہے وہ ہم کس میں کر سکتے ہیں؟ لیجر. اٹس اے بک کنٹیننگ آل اکاؤنٹس آف اے بزنس. اس میں تمام اکاؤنٹس بزنس کے ہم ریکارڈ کر سکتے ہیں. انٹرپرائز از نون ایز لیجر. از نون ایز لیجر. اٹ از اے بک وائر کنٹیننگ آل ریکارڈس آف اے بزنس. انٹرپرائز is known as business, is known as ledger. لو لیجر ہم کس کے کہتے ہیں؟ یہ ایک ایسی کتاب ہے جس میں ہم بزنس کے جو تمام اکاؤنٹس ہے, یا کسی انٹرپرائز کے, یا کسی جس بزنس فرم کے تمام اکاؤنٹس کو ہم اس کتاب میں ہم ریکارڈ کرتے ہیں, اس کو ہم کہیں گے لیجر. ہم اس کو ہم کہیں گے کیا کہیں گے؟ لیجر. تو اس لیجر میں ہم تمام بزنس کے جو بھی اکاؤنٹس ہیں وہ اس میں ہم درج کرتے ہیں, اس میں ہم ریکارڈ کرتے ہیں. اٹس اے بک آف آل اکاؤنٹس آف اے بزنس. انٹرپرائز از نون ایز لیجر. اینڈ دا ٹرانسفرنگ آف دیز ٹرانزیکشنز. تو پھر ہم ان جو ٹرانزیکشنز ہم نے کی ہیں, اکاؤنٹس کے جو ٹرانزیکشنز ہوئے ہیں, ان کو ہم ٹرانسفرنگ فرام دا بکس آف آل جو اوریجنل بکس آف اوریجنل انٹریز ہیں, ان کو ٹو دا ریسپیکٹو لیجر اکاؤنٹس, ان کو ہم الگ الگ ریسپیکٹو اس کتاب میں, اس لیجر کے اکاؤنٹس میں ہم ڈال سکتے ہیں. تو اس کو ہم کہیں گے پوسٹنگ آف, کیا از نون ایز پوسٹنگ آف لیجر. لیجر اکاؤنٹس از نون ایز پوسٹنگ. جس کو ہم جو بھی ہمیں آتا ہے, جو اکاؤنٹ ہمیں آتا ہے, جو ٹرانزیکشنز ہمیں ہوتی, ان کو ہم الگ الگ جگہوں پر درج کرتے ہیں. تو اس کو ہم کہیں گے پوسٹنگ. اس کو ہم کہیں گے پوسٹنگ. وہ لیجر میں اٹ از اے بک آف کنٹیننگ آل دس اکاؤنٹس آف دا بزنس انٹرپرائز از نون ایز لیجر. وہ اے بک کنٹینز آل اکاؤنٹس آف اے بزنس انٹرپرائز از نون ایز لیجر. جو تمام اکاؤنٹس ہوتے ہیں جو ہم اس میں درج کرتے ہیں, کس میں؟ اس بک میں, اس کو ہم کہیں گے لیجر. اینڈ ٹرانسفرنگ ٹرانزیکشنز. پھر ہم ان ٹرانزیکشنز کو ٹرانسفر کریں گے فرام دا بکس آف اوریجنل دس انٹریز ٹو دے, جو ہم مطلب کیش اکاؤنٹ ہے, پرچیز اکاؤنٹ, ان کو ہم الگ الگ لیجر اکاؤنٹس میں ہم اس کتاب میں ہم درج کر, ان کو ہم کہیں گے پوسٹنگ. ان کو ہم کیا کہیں گے؟ پوسٹنگ. گو اٹ از اے بک آف کنٹیننگ آل بزنس دیز اکاؤنٹس ویئر وی کین ریکارڈ دا آل بزنس دیز اکاؤنٹس آف این انٹرپرائز آف اے بزنس فرم از نون ایز لیجر. از نون ایز لیجر. It serves as a main book of an effective and result this oriented accounting system. Yeah, ledger, this where we can record the various transactions of a business enterprise occurring during the accounting period. Jo accounting period hota hai usme hum in jo accounting period hai jo is saal ke darmiyan jo transactions humne ki hai to unko hum اس لیجر میں ہم درج کرتے ہیں, میں ریکارڈ کرتے ہیں. کیا؟ لیجر ریکارڈز ویریس ٹرانزیکشنز آف اے بزنس انٹرپرائز اوکرنگ ڈیورنگ دا اکاؤنٹنگ پیریڈ. اٹ از اے کلیکشن آف آل اکاؤنٹس. یہ تمام اکاؤنٹس کا کلیکشن ہوتا ہے جس کہاں پر کرتے ہیں ہم, اس لیجر میں ہم کرتے ہیں. اٹ از اے کلیکشن آف آل اکاؤنٹس ڈیبٹڈ اور کریڈٹڈ, چاہے ڈیبٹ ہو چاہے کریڈٹ. ان دا بکس آف اوریجنل انٹری, چاہے ڈیبٹ ہوا ہے چاہے کریڈٹ ہوا, چاہے ہمیں آیا ہے چاہے ہم سے گیا ہے, ہم نے دیا ہے, تو اس کو ہم تمام ریکارڈ کریں گے. ریکارڈ کرتے ہیں کس میں؟ لیجر میں.
It is a collection of all accounts. It is a collection of whether it is debited or it is credited in the books of originality. We have to record those debited or credited these accounts in this book, which is known as ledger. Ledger is so useful for any enterprise. ये जो ledger है ये हर एक जिस जो enterprise है उसके लिए बहुत ही फायदेमंद. It can be recorded at its principal book. ये हम उसको कहेंगे ये इसका principal, ये इसकी principal book है जिसमें हम तमाम जो transactions है जो इसमें क्योंकि वो तमाम transactions इसमें record होते हैं whether it is debited or credited. तो इसको हम कहेंगे it is a principal book. It is a principal book of all accounts. Of an enterprise. तो इसको हम क्या कहें? It gives quick information. ये book हमें किस लिए बनानी पड़ती है? क्योंकि अगर हम कोई मतलब देखना चाहें कि हमारा पास debit कितना हुआ, हमारे पास credit कितना हुआ, तो it gives us the quick information. It gives us the quick information about the particular items. मिसाल के तौर पर For example, if a business enterprise wants to know how the position of the total sales of the enterprise during the accounting year, ये sales position जो हम देखना चाहेंगे कि accounting year में हमारे पास कितने जो transactions हुए हैं या कितनी sales हुए हैं of an enterprise during the accounting year, इस accounting year में इस साल में हमारे पास कितने sales जो total sales हुआ है वो हम देख सकते हैं किसमें ledger में. इसमें हम देख सकते हैं इट गिव्स अस अ क्विक इंफॉर्मेशन अबाउट दोज टोटल सेल्स ऑफ द दिस अकाउंटिंग ईयर. द सेल्स अकाउंट विल सर्व द पर्पस बिकॉज़ इन द सेल्स अकाउंट ऑफ द पोजीशन ऑफ द टोटल सेल्स इंक्लूडिंग क्रेडिट सेल्स इज गिवन. ये हमें क्रेडिट सेल्स भी डेबिट सेल्स भी देता है क्योंकि ये क्विक इंफॉर्मेशन इसमें हमें तमाम जो ट्रांजैक्शन साल की हुई है वो हम इसमें दर्ज. ये इट गिव्स द क्विक इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द टोटल सेल्स दैट हाउ इज द पोजीशन ऑफ डेटर्स एंड टोटल क्रेडिटर्स. हमारे पास टोटल डेटर्स कितने, हमारे पास टोटल क्रेडिटर्स कितने ऑफ द बिजनेस इंटरप्राइज. सो इट इज वर्थ मेंशनिंग हियर दैट गेटिंग इंफॉर्मेशन फ्रॉम द जर्नल. इट इज तो जर्नल में हम तो पहले हमने जो हम जर्नल में हम जो इंफॉर्मेशन वो हमें काफी मुश्किल हो जाएगी उसमें वो देखना कितने टोटल क्रेडिटर्स कितने टोटल डेटर्स कितने. बट इट इज वेरी इजी टू लोकेट दोज क्रेडिटर्स एंड डेटर्स इन द बुक व्हिच इज नोन एज लेजर तो ये दूसरा क्या है, इट हेल्प्स अस टू प्रिपेयरिंग द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स. बैलेंस शीट जो हम एट द एंड ऑफ दिस फाइनेंशियल ईयर हम बना सकते हैं. हमारे पास जो बैलेंस शीट है वो हमें इसमें मदद करता है. बोथ दीज स्टेटमेंट्स आर प्रिपेयर्ड फ्रॉम द लेजर अकाउंट्स. ये जो दोनों अकाउंट चाहे ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कितना है प्रॉफिट या बैलेंस शीट, ये हमें मदद देता है कौन लेजर, ये हमें मदद देता है दोनों अकाउंट्स बनाने में, ये हमें मदद करता है. इट ऑल्सो हेल्प्स अस इन प्रिपेयरिंग द ट्रायल बैलेंस. The financial balance of all ledger accounts are shown in the trial balance, which is the arithmetical accuracy of the accounts can be checked. Accuracy, arithmetically, we can check the accuracy of our accounts through the ledger. तो ये already हम किस तरह से बना इसको हम कहेंगे? These ledger accounts is prepared in the T shape. तो हम इसको किस तरह से बना सकते हैं टी शेप में, इस तरह से बना सकते, ये है टी, इस तरह हम बना. तो इसको हम कहेंगे टी शेप. ये हमें जो इसका जो फॉर्मेट है जनरली लेजर अकाउंट इज प्रिपेयर्ड ऑन द टी शेप. शेप इज यूजुअली नोन एज टी अकाउंट. तो इसको हम कहेंगे टी अकाउंट. क्या बना सकते हैं? टी अकाउंट. मिसाल के तौर पर हम इसको बनाने का जो फॉर्मेट है फॉर्मेट ऑफ लेजर. तो हम किस तरह से, मैंने इसको कहा टी शेप.
तो हम इसमें पहले इसमें एक डेबिट साइड भी होता है और दूसरा क्रेडिट साइड भी होता है। तो इसको बनाने का तरीका किस तरह है, ये है। पहला है डेट, ये है डेबिट साइड, ये है क्रेडिट साइड। तो लेफ्ट साइड क्या होता है, डेबिट साइड, लेफ्ट राइट साइड क्या होता है, क्रेडिट साइड। इसका जो बनाने का तरीका है वो इस तरह है, ठीक है। इसमें है पहले डेबिट साइड में डेट, तो इसके बाद है पर्टिकुलर्स, तो इसके बाद है एलएफ, लेजर, फोलियो, इसके बाद है अमाउंट, रुपीस, ठीक है। ये हो गया डेबिट साइड। तो उसके बाद है क्रेडिट साइड में भी इसी तरह है, डेट, पर्टिकुलर्स, एलएफ और अमाउंट। तो है टी शेप, ये हम किस तरह से बना सकते हैं, एक टी शेप की तरह ही हम बना सकते हैं। लेफ्ट साइड इज नोन एज डेबिट साइड एंड राइट साइड इज नोन एज व्हाट, क्रेडिट साइड। ऑन द लेफ्ट साइड ऑल डेबिट्स, जो हमारे पास जो डेबिट होता है वो हम कहां लिख सकते हैं, डेबिट साइड में। ऑल द डेबिट्स आर रिकॉर्डेड इन द राइट साइड, ऑन द राइट, ऑन द राइट साइड डेबिट्स आर रिकॉर्डेड राइट साइड, एंड क्रेडिट्स ऑन द लेफ्ट साइड, एंड क्रेडिट्स ऑल क्रेडिट्स आर रिकॉर्डेड, सॉरी यहां क्रेडिट क्रेडिट साइड में क्या हम ऑन द लेफ्ट साइड डेबिट्स आर रिकॉर्ड, यहां पर हम डेबिट साइड, ये डेबिट साइड है, इसमें तमाम डेबिट्स हम रिकॉर्ड, एंड राइट साइड द क्रेडिट्स आर रिकॉर्डेड, जो क्रेडिट होता है वो हम किस में रिकॉर्ड कर सकते हैं, राइट साइड में, जानकि क्रेडिट्स यहां पर, यहां ये डेबिट साइड है और दूसरा है क्रेडिट साइड। टू रिकॉर्ड नेसेसरी डेबिट ऑफ ईच ट्रांजेक्शन, ईच साइड ऑफ अकाउंट इज फर्दर डिवाइडेड इनटू फोर कॉलम्स, द फॉलोइंग फॉर्मेट इज लेजर, यानी जो लेजर मैंने पर इसका फॉर्मेट जो मैंने बताया ये है ऑलरेडी टी शेप, टी शेप की तरह ये बना सकते हैं। तो इसमें पहला क्या होता है, डेट, किस डेट को ये, इन दिस कॉलम वी हैव टू शो इन द दिस ट्रांजेक्शंस व्हिच आर रिकॉर्डेड ऑन द, किस डेट को, कौन सी जो ये डेट, ये ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड है वो हम डेट से, हाउ आर द ओपनिंग ओपनिंग एंड क्लोजिंग बैलेंस इफ एनी रिकॉर्ड इन द बिगनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ द अकाउंटिंग ईयर रेस्पेक्टिवली, ये तो ऑलरेडी है, जो मतलब एट द ओपनिंग एंड क्लोजिंग बैलेंस आर रिकॉर्ड ऑन द बिगनिंग एंड क्लोजिंग ऑन द रेस्पेक्टिवली ऑन द अकाउंटिंग ईयर। तो दूसरा है पर्टिकुलर, पर्टिकुलर में इन दिस कॉलम डिटेल्स ऑफ द ट्रांजेक्शंस आर रिकॉर्ड, यहां पर हम डिटेल ऑफ ट्रांजेक्शंस, डिटेल ऑफ ट्रांजेक्शन क्या क्या हुआ है, ट्रांजेक्शंस और रिकॉर्डेड, और ऑन द डेबिट साइड द वर्ड टू, यहां पर हम लिख सकते हैं टू, और यहां लिख सकते हैं क्या बाय, या डेबिट साइड में हम टू लिख सकते हैं और इन पर्टिकुलर कॉलम्स में क्रेडिट साइड में हम लिख सकते हैं बाय। तो इसका तीसरा है लेजर फोलियो, किस लेजर में, यानी दिस इज नोन इन दिस कॉलम द पेज नंबर ऑफ द बुक ऑफ ओरिजिनल एंट्री, दैट इज जनरल और एनी सब, यानी जनरल में जो आपने किस पेज पर क्या ये दर्ज किया है वो हम इसमें लिख सकते, वो पेज नंबर हम यहाँ दिखा सकते हैं, इन विच द अकाउंट हैज बीन टेकन is or is to be written, यानी किस डेट को, यानी किस पेज पर हमें वो अकाउंट लिया है, तो हम इसको लेजर फोलियो में लिख सकते हैं। तो यहाँ आपको पता है अमाउंट, इट हैज बीन ऑलरेडी दैट ओनली दोज ट्रांजेक्शन आर रिकॉर्डेड इन द बुक्स ऑफ अकाउंट्स विच कैन बी मेजर्ड इन टर्म्स ऑफ मनी, यहाँ पर वही है जो इन टर्म्स ऑफ मनी वो हम इसमें लिख सकते हैं। तो अमाउंट कॉल द अमाउंट ऑफ टर्म्स ऑफ मनी शैल बी रिकॉर्डेड, यहाँ पर हम क्या रिकॉर्ड कर सकते हैं, मनी जो हम रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह रहमान आज मुझे उम्मीद है कि आपको पता लगा होगा ये लेजर क्या होता है। इंशाल्लाह हम आगे आगे बढ़ेंगे तो इसका भी हम क्वेश्चन फिर कोशिश करेंगे कि इसका एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी आपको साथ साथ दिखाएंगे। उम्मीद है कि आप अपनी किताबों की तरफ भी जाओगे, वहाँ पर ये डिटेल भी दिया है कि ये लेजर हम किस तरह से बना सकते हैं, ये लेजर क्या होता है। लेजर इज अ बुक ऑफ कंटेनिंग ऑल अकाउंट्स ऑफ अ बिजनेस एंटरप्राइज इज नोन एज लेजर, एंड ट्रांसफरिंग दोज ट्रांजैक्शंस फ्रॉम बुक्स ऑफ ओरिजिनल एंट्रीज टू देयर रेस्पेक्टिव लेजर ऑफ अकाउंट्स इज नोन एज पोस्टिंग, जिसको हम फिर अपने अपने अकाउंट्स में वो डाल सकते हैं, तो उसको हम कहेंगे पोस्ट। ये जनरली टी शेप्ड होता है, ये जनरली टी शेप होता है, जो जो जनरल है उसमें हम मतलब इजली वो लोकेट नहीं कर सकते हैं, ये जनरली मुश्किल हो जाता है लोकेट करने में। तो यहाँ पर हम
ईजली उसको लोकेट कर सकते हैं कि कितनी इंफॉर्मेशन है. इट इज वर्थ दैट इट इज वेरी डिफिकल्ट टू गेट द इंफॉर्मेशन फ्रॉम द जर्नल. इट इज वेरी बट इन द लीजर इट इज वेरी इजी टू लोकेट एनी इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग डेटर्स रिगार्डिंग क्रेडिटर्स ऑफ एनी ऑफ द फाइनेंशियल पोजिशन या फाइनेंशियल स्टेटमेंट. हम ये हमें मदद करता है. उम्मीद है कि आपको ये आज का जो लेक्चर है वो समझ आया होगा. शुक्रिया.